ये देखिए खेत में धूल मिट्टी जाती है, रोटावेटर से किस तरह से धुले हुए हैं। ट्रैक्टर दिखाई नहीं दे रहा, कौन सा मिट्टी है। अभी जो ट्रैक्टर आप देख रहे हैं वो घर से रिटर्निंग में दिखाई नहीं देगा, रॉकेट की तरह धुआं छोड़ रहा है। ये एक तरह का मिट्टी है, धूल है, देखिए। अब ट्रैक्टर दिखाई नहीं देगा दूर से, इसीलिए मैं रुका हूँ। देखिए गायब हो गया।